मोबाइल रिपेयरिंग ऐसा बिजनेस है जिससे हम दिन का हजारों रुपए कमा सकते हैं और इस काम को स्टार्ट करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ 10 से 20 हजार रुपए चाहिए और इस स्किल को सीखने के लिए आपको किसी किस्म की कोई तालीम की जरूरत नहीं। इस हुनर को सीख कर आप पाकिस्तान और दुनिया के किसी भी मुल्क में जाकर अपना कारोबार और जॉब भी कर सकते हैं। आईफोन और एंड्रॉइड दोनों की रिपेयरिंग इस टाइम पंजाब मोबाइल प्रोफेशनल लेवल पर सिखा रहा है। मोबाइल हार्डवेयर के साथ साथ आपको मोबाइल सॉफ्टवेयर की भी कंप्लीट ट्रेनिंग दी जाती है और ये सारा काम 100% प्रैक्टिकली आपके हाथों से खुद करवाया जाता है। इसमें लेटेस्ट और प्रोफेशनल लेवल की तमाम मोबाइल रिपेयरिंग शामिल है। दूसरे शहर से आने वाले तमाम स्टूडेंट्स के लिए हमारे पास हॉस्टल की सहूलत भी मौजूद है। फिलहाल एडमिशन का सिलसिला जारी है, सीट्स बहुत ही लिमिटेड हैं। इस मौके को ना गवाएं और अपनी सीट अभी कंफर्म करें। अप्लाई करने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर भी राब्ता कर सकते हैं या हमारी लोकेशन लाहौर मेन हार रोड पर भी विजिट कर सकते हैं।